Random videos. Best home remedies for cold cough and to boost your immunity. If you are suffering from cold cough, drink this tea 3 times a day. 3 बोल पानी. लौंग, काली मिर्च, दालचीनी. अदरक. चाय पत्ती. शक्कर. अगर डायबिटीज की बीमारी है तो शक्कर मत डालना. गुड़. थोड़ा सा नमक. चाय पकने रख दो. जैसे ही उबलने लग जाए गैस को 3 मिनट के लिए स्लो कर देना. 3 मिनट बाद फिर गैस को फास्ट कर दो. थोड़ा पका लो. Please subscribe, like and share.